हेलो माय शाइनिंग स्टार। आशा करती हूँ आप सब बहुत खुश होंगे। आज मैं आपको बहुत सुंदर एक प्रोनोलॉजिकल टिप दूंगी। मैंने काफी बार पहले बताया होगा नेम करेक्शन विद एडवांस नेम न्यूमरोलॉजी एंड प्रोनोलॉजी के बारे में। इससे ना अगर आप नेम करेक्ट करते हो तो आपके नेम फेम सक्सेस की रेट बहुत हाई हो जाती है। तो ये आपके इंडिविजुअल के नेम में भी होते हैं एंड बिजनेस नेम की भी होता है। तो आज मैं बताऊंगी बिजनेस नेम के बारे में। अगर कोई बिजनेस नेम में ऑन रहा ON ऑन, तो वो बिजनेस ना बहुत हाइक पे चला जाता है। लाइक सोनी, वन प्लस, अमेजोन, होंडा, देख लीजिए आप ही। अगर ऐसे ही कोई बिजनेस आप ऑन नाम से देखते हो तो खुद चेक कर लीजिएगा। एंड नेक्स्ट टाइम अगर आप बिजनेस के नाम अपनी डेट ऑफ बर्थ से एस्ट्रोलॉजिकली, न्यूमरोलॉजिकली एंड प्रोनोलॉजिकली करेक्ट करवाना चाहते हो, ये डिजाइन करवाना चाहते हो तो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो नीचे दिए हुए नंबर पे। ओके, चलो आज के लिए